अस्सलामुअलैकुम गाइस, एवन कूल सर्विस सेंटर में आप लोग का स्वागत है। ये वर्लपूल की फुल्ली ऑटोमेटिक सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है। देख सकते हैं ये इसका स्पिन मोटर है, कैपेसिटर लगा हुआ है और ये इसका वॉश मोटर है। ये ओवरफ्लो का पाइप है जो चूहे ने कट कर दिया था, तो इसको भी चेंज करना है। और ये यहाँ गियर बॉक्स लगता है, ये निकाला हूँ खोल के, ख़राब हो गया था। और इसमें 27 नंबर का बेल्ट लगता है। ये बेल्ट है इसका, ये भी बेल्ट भी देखो पूरा कट गया है। ये सब चेंज करने के बाद में इसका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। गियर बॉक्स बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा था, ये गियर बॉक्स है, इसकी वजह से गियर बॉक्स को और इसकी जो व्हील है चेंज करना पड़ेगा। बहुत ज़्यादा जाम तक खुल नहीं रहा था गियर बॉक्स का। ये जो नट लगा लीजिए, अभी बहुत मुश्किल से खोले हैं। ये स्क्रू पाने से, ये स्क्रू पाना है, इसके ज़रिए खोपरे का तेल डाल के नट में खोल के निकाल दिए हैं, ये देख सकते हैं।